جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद मुज़म्मिल हसन। एक नए सेशन के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं। जी वो लोग जिन्होंने हैप्पी कैटल से शिपमेंट रिसीव की थी 4 अक्टूबर 2021 में, वहाँ पर जो है काविंग का अमल स्टार्ट हुआ चाहता है। ये जो बच्चे आप देख रहे हैं ये हमारे अपने हैं, मतलब कि हमारी अपनी गायों के हैं। ये शिपमेंट से नहीं आए, लेकिन हम यहाँ पर कुछ मैसेज आप लोगों को कन्वे करना चाहते हैं काफ रेयरिंग के हवाले से, बच्चों को पालने के हवाले से। हमारी जो प्रैक्टिसेस हैं वो क्या हैं, हम बच्चों को कैसे पालते हैं और आप लोगों को किन किन चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है, वो कुछ चीदा बातें जो है इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। तो ये जो बच्चे आप देख रहे हैं ये सारे दूध पीने वाले बच्चे हैं। इनकी जो उम्र है वो तकरीबन 1 माह के राउंड अबाउट इनकी उम्र है जी। और इस तरफ जो आप बच्चे देख रहे हैं ये वो बच्चे हैं जो कि वीनिंग में जा चुके हैं, इनका दूध बंद हो चुका है और इनकी जो औसत उम्र है वो तकरीबन 5-5.5 महीने के लगभग है। तो ये 2 सेक्शन हैं। बड़े बच्चों को छोटे बच्चों से अलहदा रखा गया है, इनको हम मिक्स नहीं करते, छोटे बच्चों को बड़े बच्चों के साथ। हमारा तरतीब, हमारी जो पॉलिसी है यहाँ पे काफ रेयरिंग में जो हम करते हैं वो आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि अंदर केज पड़ा हुआ है, ठीक है जी। ये देखिए मैं पास से दिखा देता हूँ। इस वक्त इस केज में 2 बच्चे जो है मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। केज के इर्द गिर्द जो है वो जाली लगाई गई है। अमूमी तौर पे बच्चे दूध पीने के बाद एक दूसरे के साथ जो है वो एक दूसरे की ज़ुबान चाटना, एक दूसरे का लिप्स चाटना या एक दूसरे को चाटना ही शुरू कर देते हैं, जो कि प्रॉब्लम का बायस जो है बन सकता है इन सम केसेस। हमारी प्रैक्टिस यहाँ पर ये है कि जैसे ही बच्चा पैदा होता है हम उसको पहले 15 दिन जो है इस केज के अंदर रखते हैं। ये जो बच्चे आप 2 देख रहे हैं इनकी उम्र जो है ये 15 से कम है। इनको यहाँ पर दूध पिलाया जाता है और दिन में 3 दफ़ा पिलाया जाता है। दूध की मिकदार जो है वो बच्चे के वज़न के हिसाब से हम तय करते हैं। वो बच्चे जिनका वज़न तकरीबन 30 किलो है पैदाइश का, तो उनको हम 24 घंटे का दूध जो है वो शुरू करते हैं 3.5 से 4 किलो से। अमूमी तौर पे ज़्यादातर आप लोगों ने यही सुन रखा होगा, जिस्मानी वज़न का 10% जो है वो दूध की शक्ल में दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा हम दूध इनको ज़्यादा देते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि कोई डायरिया का या कोई मोक वगैरह इनको नहीं लगती। बाद बच्चे ऐसे होते हैं जो ज़्यादा दूध की मिकदार को बर्दाश्त नहीं कर पाते, तो उनके अंदर फिर हम दूध की मिकदार थोड़ी भी करते हैं। ये जो बच्चे सामने 2 बैठे हैं इनका पैदाइशी वज़न जो है ये 30 किलो से भी थोड़ा सा कम है, लेकिन जो दूध इनको इस वक्त हम दे रहे हैं 24 घंटे के अंदर वो 4 किलो दे रहे हैं, सुबह, दोपहर और शाम के वक्त। 15 दिन के बाद यहाँ से बच्चे निकलेंगे और ये इधर इस तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। ये जैसे ये बच्चे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखें कि पराली फेंकी गई है और ठीक ठाक फेंकी गई है। यहाँ पे मैं ज़ोर दूंगा उन तमाम अहबाब से कि बच्चा बहुत कीमती है और ये जितने बच्चे आप खड़े देख रहे हैं इनकी कम से कम जो मालियत है वो 1 लाख रुपया इस वक्त इन सब की मालियत है। और मैं इस फार्मर को कई दफ़ा कह चुका हूँ कि जिस वक्त मुझे ये कहें, मैं इनकी ये बच्चियाँ सेल करने की कैपेसिटी अल्हम्दुलिल्लाह रखता हूँ, लेकिन ये हमें सेल करने देते नहीं हैं क्योंकि ये इनका रिप्लेसमेंट स्टॉक है और इसी पे ये लोग जो है मेहनत कर रहे हैं। और इनकी तकरीबन 30 बच्चियाँ जो हैं वो इस साल तकरीबन काविंग करके जो है वो मिल्किंग हर्ड का हिस्सा भी बन चुकी हैं। यहाँ से बच्चा निकलेगा तो इस तरफ आ जाएगा, यहाँ पे भी पराली है, उधर भी पराली है। कोशिश करते हैं पराली को हर दूसरे दिन तब्दील कर लिया जाता है। मेरा रिकमेंडेशन ये है कि इससे भी अगर ज़्यादा पराली हो तो बेहतर है। अगर आपके पास पराली नहीं है तो आप नीचे हे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या अगर वो भी नहीं है तो तूड़ी का इस्तेमाल कर लें। उसके बाद ये आप देख सकते हैं जनाब, ये जनाब अली ये पानी का सोर्स है। ये नीले रंग की जो टैंकी आपको नज़र आ रही है इसके अंदर पानी मौजूद है। और इस साइड पे सामने ये जो सफ़ेद बच्चा जहाँ खड़ा है इसके सब पीछे जो है एक रेडी सी लटक रही है, उसके अंदर वंडा पड़ा हुआ है जो कि इनका स्टार्टर है जो हमने खुद फार्मूलेट किया हुआ है। ठीक है जी, बच्चों को खुली एक्सेस है,
जब इनका दिल करता है पानी पीते हैं, जब इनका दिल करता है ये वंडा खाते हैं, और दूध के टाइम पे इनको दूध पिलाया जाता है। अब यहाँ पर जितने भी बच्चे नीचे बैठे हुए हैं, ये केज के अलावा इन सब बच्चों को अब दूध जो दिया जा रहा है वो 6 किलो है। 2 किलो सुबह, 2 किलो दोपहर और 2 किलो रात को, और 8-8 घंटे के फ़र्क से 6 किलो दूध उनको हम पिला रहे हैं। तो याद रखिएगा, ये भी बच्चे जब 15 दिन बाद केज से बाहर आएंगे, तो जब ये महीने के इर्द गिर्द ये पहुंच जाएंगे, तो इनका दूध भी जो है वो 6 किलो कर दिया जाएगा। 2 महीने तक इनको दूध सिर्फ 6 किलो ही दिया जाएगा, और साथ में वो वंडा पड़ा है जी, अपनी मर्जी से खाएं जितना इनका दिल करता है, पानी मर्जी से पिएं जितना इनका दिल करता है। उसके बाद जब ये 2 महीने की उम्र मुकम्मल कर जाते हैं, तो फिर तीसरे महीने के शुरू में हम आहिस्ता आहिस्ता दूध की मिकदार जो है वो कम करना शुरू कर देते हैं। दूध की मिकदार में कमी आप ऐसे चेक कर लें, पहले हफ्ते में 1 किलो कम कर देते हैं, 5 किलो पे ले आते हैं। दूसरे हफ्ते में दूसरा किलो कम कर देते हैं, 4 किलो पे ले आते हैं। तीसरे हफ्ते में मजीद 1.5 किलो कम कर देते हैं, तो 2.5 किलो पे ले आते हैं। और चौथे हफ्ते में हम मजीद 1.5 किलो कम कर देते हैं, आधा किलो पे ले आते हैं, और फिर एंड पे आधा किलो भी उड़ा देते हैं। इस तरह करके हम इनकी वीनिंग का प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। जो बच्चा वीन हो जाता है, जिसका दूध बंद हो जाता है, उसको फिर हम ले आते हैं इस सेक्शन में। ठीक है जी, आप देख सकते हैं यहाँ पे छोटे बड़े सारे बच्चे तकरीबन मौजूद हैं। 4 माह से लेकर 6 माह तक का बच्चा मौजूद है। जो हमारी कामयाबी है, हमारी सक्सेस है, वो इस बात पे है कि यहाँ पे इन बच्चों की सेहत कैसी है। ये देखिएगा कि मैं ये कान दिखा रहा हूँ, इसकी पैदाइश है 23 अगस्त की, तो ये आज हो गई है, मैं जो वीडियो बना रहा हूँ आज डेट है 27 दिसंबर, तो ये तकरीबन 23 सितंबर, 23 अक्टूबर, 23 नवंबर, 23 दिसंबर, तकरीबन 4 माह की बच्ची है जी ये। ठीक है जी, तो 4 से इसके अलावा जो अगली बैठी है ये वाली, ये 11/8 की है, ये 4.5 महीने की है। ठीक है जी, और ये बच्ची जो मेरी तरफ देख रही है ये 8 तारीख की है। वही तकरीबन 6 माह की तो खैर इनमें नहीं होंगी, 4.5 से 5 माह की बच्चियां बैठी हैं। अब खूबसूरती फीलिंग की ये है कि बच्चों का जब दूध बंद कर दिया जाए, तो ये बच्चे जो है, इनका वजन कम नहीं होना चाहिए, इनकी बॉडी शाइन ख़त्म नहीं होनी चाहिए, इनका वेट गेन जो है वो भी बेहतर रहना चाहिए। बाद औक़ात अगर विनिंग आपकी सही तरीके से नहीं हो पाती, तो बच्चे का जैसे दूध आप बंद कर देते हैं, तो बच्चे का जो वेट है रिड्यूस होता है, बाल खड़े हो जाते हैं, बच्चे को सर्दी भी ज़्यादा लगती है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं विनिंग बड़े अच्छे अंदाज से की गई है, और जानवर माशाल्लाह कंफर्टेबल बैठे हैं, बेहतरीन हैं, दे आर इन अ वेरी स्टेट ऑफ गुड हेल्थ। ठीक है जी, इनको मैं उठाने की कोशिश करता हूँ। ये जी, ये फाइनली खड़ी हो गई हैं माशाल्लाह। अल्लाह इनको नज़र बद से बचाए। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि दरूद शरीफ पढ़ लें, इनके लिए दुआ ज़रूर कर दें। जी जनाब, ये अब आप देख लें, ये जो बच्ची सामने खड़ी है, ये इस वक्त तकरीबन जो हमने बताया कि 4.5 माह की प्रेग्नेंट है। ये आराम से 4.5 माह इसकी एज है, तो ज़्यादा नहीं तो इस वक्त 150 किलो पे तो ये सुकून से खड़ी है। हो सकता है कि 150 से ज़्यादा ही हो जाए। ये वाली बच्ची ये भी 150 किलो से प्लस खड़ी है। इसकी हाइट भी माशाल्लाह बहुत अच्छी एक्सेप्शनल है। तमाम बच्चों की हाइट्स, इनके कद, इनका रंग, इनकी बॉडी शाइन, इनका ग्रोथ पैरामीटर सारे ही फैंटास्टिक हैं। अब मैं आपको छोटे बच्चों में बाकी करने वाले काम बता देता हूँ जी। बच्चे को तकरीबन 7 दिन की उम्र पे आइवरमेक्टिन लगा देते हैं। यहाँ पे वैसे हम पैदाइश पे बच्चे को ब्यूटालेक्स और इमिजोल गर्मी के मौसम में लाजमी देते हैं, सर्दियों में हम कभी कभी कोल कर जाते हैं। ठीक है जी, और पैदाइश पे विटामिन AD3E वो 2 सीसी जो है बच्चे को लाजमी लगा दिया जाता है। इस सेटअप पे तो मसाइल कम हैं, लेकिन जहाँ पे हमें डायरिया का प्रॉब्लम ज़्यादा है, वहाँ पे बच्चे को पैदाइश पे रोटा जेल ट्यूब जो है वो भी हम पिलाते हैं। इम्यूनिटी उसकी अगेंस्ट रोटा बेहतर हो जाती है, रोटा वायरस के अगेंस्ट। लेकिन यहाँ पे कोई ऐसा मसला इस सेटअप पे नहीं है। फिर तकरीबन 3 हफ्ते की उम्र पे इनके सींग बना दिए जाते हैं। ये आप देख सकते हैं, इनके सींग बनाए गए हैं। ये जितने बच्चे यहाँ बैठे हैं इन सब के सींग बना दिए गए हैं।
तकरीबन 2 से सवा 2 माह की उम्र पे इन बच्चों को हम जो है वो अल्बेंडाजोल से डिवर्मिंग इनकी कर देते हैं। पहला शॉट वैक्सीन का 1 महीने से जब ऊपर का बच्चा हो जाता है तो हम मुंह खोर वैक्सीन इनको लगा देते हैं। ये जो बच्चे बाहर बैठे हैं 1 महीने से जो ऊपर हैं, इनको मुंह खोर की वैक्सीन जो है वो हो चुकी है। और इन बच्चों को ये बड़े हैं, इनको मुंह खोर की वैक्सीन भी एक दफ़ा हो चुकी है और क्लॉस्ट्रीडिया की वैक्सीन भी जो है हम एक दफ़ा कर चुके हैं। अब फ्यूचर में ये जो मज़ीद वैक्सीनेशन होंगी उसमें गल गोटू भी होगा और क्लॉस्ट्रीडिया भी जो है वो शामिल होगा। तो आज तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, 5 वक्त की नमाज अदा कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।